मेरी बहन की शादी का प्रोग्राम आज तुलसी मैरिज लॉन में था और हम लोग सब लोग जयमाल के लिए नीचे गए थे। ऊपर ताला डाल दिया था और 10 ग्राम की सोने की चैन थी, एक 2 अंगूठी थी, एक झुमकी थी, एक नाक की नथ थी और 2 जोड़ी पायलें थी और एक कान के कुंडल थे। ये लोग सब चुरा के ले गए। जश्न का माहौल था। दूल्हा दुल्हन एक दूजे के होने के इंतजार में एक दूसरे की ओर नजरें गड़ाए हुए थे। डीजे पर गाना बज रहा था, श्री रघुवर कोमल कमल नयन को पहनाओ जयमाला। ये पुण्यतिथि मुहूर्त स्वर्णिम अवसर फिर नहीं आने वाला। इसी बीच जोर से आवाज आती है, अरे लुट गए। पूरा खुशी का माहौल गम में तब्दील हो जाता है। सभी लोग दुल्हन के कमरे की ओर भाग कर देखते हैं तो सभी हक्के बक्के रह जाते हैं। जी, पुलिस को हमने फ़ोन भी करा था, 112 भी फ़ोन करा था और उसके बाद पुलिस आई भी थी, उन्होंने तस्दीक करी और सीसीटीवी कैमरे की फुटेज लेके गए हुए हैं और पुलिस ने आश्वासन दिया है। शाहजहांपुर कोतवाली थाना क्षेत्र के अकब मस्जिद कांच के रहने वाले मनोज सक्सेना ने अपनी छोटी बहन की शादी में हनुमान धाम पर बने तुलसी मैरिज लॉन को बुक किया था। गुरुवार की रात सभी लोग वर वधू की जयमाला रस्म का लुत्फ उठा रहे थे। इसी बीच मैरिज लॉन में चोरों ने पहले तो कमरे का ताला तोड़ा, फिर उसके बाद संदूक का कुंडा तोड़कर उसमें रखे करीब 2 लाख के सोने चांदी के जेवर और 50,000 की नकदी लेकर फरार हो गए। घटना की जानकारी होते ही कन्या पक्ष में हड़कंप मच गया। तुरंत 112 नंबर पर कॉल कर पुलिस को जानकारी दी गई। मौके पर पहुंची पुलिस ने बारीकी से मैरिज हॉल में लगी सीसीटीवी को देखा, जिसमें चोर ताला तोड़कर जेवर और नकदी चोरी कर ले जाते दिख रहा है। पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज के आधार पर चोरी की घटना का जल्द खुलासा करने का आश्वासन दिया। मेरी बहन की शादी का प्रोग्राम आज तुलसी मैरिज लॉन में था और हम लोग सब लोग जयमाल के लिए नीचे गए थे। ऊपर ताला डाल दिया था, ताले अंदर बक्से का भी ताला पड़ा हुआ था और उसके बाद चोर आए, उन्होंने ताला तोड़ा, गेट का ताला तोड़ा, बक्से का ताला तोड़ा। अंदर 50,000 रुपये रखे थे जो कि सब लोगों को देने लेने के लिए रखे हुए थे और 10 ग्राम की सोने की चैन थी, एक 2 अंगूठी थी, एक झुमकी थी, एक नाक की नथ थी और 2 जोड़ी पायलें थी और एक कान के कुंडल थे। ये लोग सब चुरा के ले गए। पुलिस को सूचना दी आपने? जी, पुलिस को हमने फ़ोन भी करा था, 112 भी फ़ोन करा था और उसके बाद पुलिस आई भी थी, उन्होंने तस्दीक करी और सीसीटीवी कैमरे की फुटेज लेके गए हुए हैं और पुलिस ने आश्वासन दिया है। मैरिज लॉन में देर रात जयमाला की रस्म के दौरान कमरे का ताला तोड़कर कन्या पक्ष के सोने चांदी के जेवर और नकदी चोरी होने के बाद हड़कंप मचा हुआ है। पुलिस ने मैरिज हॉल में लगे एक सीसीटीवी कैमरे को खंगाला है और जल्द खुलासे की बात कही है। सवाल ये भी उठ रहा है कि इतनी जल्दी चोरों ने वारदात को अंजाम कैसे दे डाला। पंजाब केसरी टीवी के लिए शाहजहांपुर से नंदलाल की रिपोर्ट। हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो Facebook पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।